हेलो फ्रेंड्स, मैं मीना बुधिया मीना वेज किचन में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं प्याज और कॉर्न की सब्जी और कुलचा, जो बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है। आप सब लोगों को ज़रूर से बहुत पसंद आएगी। प्लीज़ आप सब मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।